खिड़की पर कोई था। रात के 2 बजे थे। अमन अचानक जाग गया। उसे लगा किसी ने खिड़की पर हल्के से खटखटाया। टप टप। उसने सोचा हवा होगी, लेकिन फिर आवाज आई, टप टप टप। डरते हुए उसने खिड़की की तरफ देखा। बाहर कोई खड़ा था, काला साया, बिना चेहरे के। अमन डरकर कंबल ओढ़ लिया। सुबह उठकर उसने हिम्मत करके खिड़की खोली। बाहर कोई नहीं था, लेकिन कांच पर उंगलियों के निशान बने थे, अंदर की तरफ से। अगर आप लोगों को ऐसे ही इंटरेस्टिंग कहानी सुनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना भूलें।